ये पुलिस वाला फोन पर किसी से बात कर रहा होता है। तभी पीछे खड़ी ये लड़की इसकी दारू की बोतलें उठाकर अपने साथी को दे देती है और ये इन बोतलों को दीवार में छुपा देता है। फिर ये फोन काट कर देखता है तो इसकी दारू की बोतलें गायब होती है। तो ये यहाँ इन दोनों को बुलाकर पूछता है, अभी यहाँ पर मेरी ब्रांडेड दारू की बोतलें रखी थी, तुम लोगों ने देखी है क्या? तो लड़की बोलती है, नहीं साहब, हमने तो नहीं देखी। और ये दोनों मना कर देते हैं। तब पुलिस वाला बोलता है, तुम लोगों को पता है ना, आज विदेश से मेरा क्लाइंट आने वाला है, इसलिए मैंने वो दारू स्पेशल फॉरेन से मंगवाई थी। अगर वो बोतलें नहीं मिली तो मेरी करोड़ों की डील कैंसिल हो सकती है। अगर तुम लोगों ने कहीं देखी है तो बता दो। तो लड़की बोलती है, साहब हम झूठ क्यों बोलेंगे, वैसे भी हम दारू पीते भी नहीं है। अब आगे जो होता है उससे पहले है माता रानी जो भी इस वीडियो पर लाइक सब्सक्राइब करे उनके मम्मी पापा की उम्र लंबी कर देना और कमेंट में जय माता दी जरूर लिखना। फिर यहाँ पर एक लड़का आकर पुलिस वाले को इनकी सारी सच्चाई बता देता है। तो ये बोलते हैं, और क्या करते हम, आपके पास दारू खरीदने के पैसे हैं लेकिन हमारी पगार देने के लिए नहीं। तब पुलिस वाले को अपनी गलती का एहसास होता है।